मैं इस प्रोडक्ट का ईगरली वेट कर रही थी जब से फॉक्सटेल ने न्यू लॉन्च की स्टोरी डाली थी, तो मैंने ये प्रोडक्ट ऑर्डर कर लिया है। आउटसाइड पैकेजिंग कुछ ऐसे है। इस पे आपको इंग्रेडिएंट्स, हाउ टू यूज़, क्वांटिटी और प्राइस सब देखने को मिल जाएगा आउटर बॉक्स पे। इनसाइड पैकेजिंग आपको ऐसी पंप बॉटल पैकेजिंग मिल जाती है। इसके अंदर आपको छोटे छोटे पर्पल कलर के बीट्स देखने को मिलेंगे। और जो ये मॉइस्चराइज़र है बहुत ही एफर्टलेसली आपके स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है और आपको एक ऑयल फ्री लुक भी देता है। डिटेल रिव्यू आपको थोड़े टाइम बाद चैनल पे देखने को मिलेगा। फॉलो फॉर मोर सच कंटेंट। थैंक्स फॉर वॉचिंग।